बारिश और पहाड़ों का कॉम्बिनेशन कुछ ऐसा होता है जैसे स्पिरिचुअल जर्नी और मेडिटेशन का। ऐसी शांति, ऐसा वातावरण सिर्फ मॉनसून में ही देखने को मिलता है। प्रकृति का ये रूप जितना सौम्य लगता है, कभी कभी उतना भयावह भी हो जाता है। पर जन्नत का सफ़र आसान रहा ही कब है। तो चलो थोड़ा डर के बहुत सारा जी लेते हैं।